ये लैपटॉप गोल गोल घूमता रहता है, 4-5 मिनट लग जाता ऑन होने में, और ऑन होने के बाद इसका कीबोर्ड का अलग ही प्रॉब्लम है, कुछ काम ही नहीं करने देता। साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। माउस भी रो रो कर चलता है। कस्टमर बोल रहे कीबोर्ड को डिस्कनेक्ट करके छोड़ दो, हमारा पास वायरलेस कीबोर्ड माउस है, उससे काम चला लेंगे, बाकी फास्ट कर दो। लैपटॉप को खोल कर देखे, रैम अपग्रेड करने का ऑप्शन था, तो इसमें 8 GB का रैम लगा देंगे, और फटाफट चलने के लिए SSD, और हार्ड ड्राइव को सेकेंडरी बनाने के लिए कैडी। अब डीवीडी को हटाने के लिए पूरा लैपटॉप खोलना पड़ा। ये भगवान क्या जुल्म है। इतना धूल भरल था, पहले धूल को साफ किए, डीवीडी को हटा दिया और SSD लगाकर विंडो इंस्टॉल किए, तब तक कैडी में हार्ड ड्राइव भी लगा दिए, और लास्ट में फास्ट रिस्पॉन्स के लिए रैम भी लगा दिए। अब फाइनली कॉन्फ़िगरेशन भी देख लो। AMD का E1 10 GB रैम, 128 GB SSD, 500 GB का हार्ड ड्राइव। बाय बाय टाटा।